डिवाइड करेंगे या मल्टीप्लाई करेंगे? सेंटीमीटर छोटा यूनिट है कि बड़ा यूनिट है? छोटा है, छोटे से बड़े में कन्वर्ट कर रहे हैं, तो डिवाइड करेंगे कि मल्टीप्लाई करेंगे? कोई उसको नहीं देखेगा, बोलो जी। डिवाइड करेंगे, ओके। किससे? सेंटीमीटर को अगर मीटर में कन्वर्ट करना है, किससे डिवाइड करते हैं? 100 से। अब मेरा क्वेश्चन ये है, सेंटीमीटर स्क्वायर को मीटर स्क्वायर में कन्वर्ट करना है तो किससे डिवाइड करेंगे? अब स्क्वायर है, सेंटीमीटर से क्यों? हमने क्या किया, सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करने के लिए हमने किया डिवाइड बाय 100। अब सेंटीमीटर स्क्वायर है और मीटर स्क्वायर में कन्वर्ट कर रहे हैं, तो डिवाइड बाय क्यों 10,000? लेट हिम टेल किसका? हाँ, ये स्क्वायर, ये भी तो स्क्वायर है, फिर 100 नहीं आएगा, क्या आएगा? 10,000 क्यों आया? उसको भी ये कंसेप्ट पता होना चाहिए ना, लेट हिम टेल। यहाँ पे भी स्क्वायर है, यहाँ पे भी स्क्वायर है, तो यहाँ पे इसका स्क्वायर क्या बनेगा? 100 का स्क्वायर इज 10,000, दैट्स व्हाई वी आर डिवाइडिंग इट बाय 10,000। ठीक है, अब यहाँ करना है कि 500 से मल्टीप्लाई करके करना है? ओके, 500 से मल्टीप्लाई करके फिर वी विल कन्वर्ट दिस इनटू मीटर स्क्वायर। सो दिस इज द एरिया ऑफ द प्लेग्राउंड लेवल्ड इन वन रेवोल्यूशन। नाउ वी आर टू फाइंड आउट द एरिया ऑफ प्लेग्राउंड लेवल्ड इन 500 रेवोल्यूशंस। मैं यहीं पे डिवाइड बाय 10,000 कर रही हूँ एंड कन्वर्टिंग इट इनटू मीटर स्क्वायर। Clear? So this was your answer. Now moving on to question number 5. If anyone is having any doubt in this question, you can ask. किसी भी step में कोई doubt है तो you can ask. Curved surface area clear है, क्यों लिया था हमने? Now moving on to question number 5. Noted? चलिए. A cylindrical pillar is 50 centimeter in diameter, 3.5 meter in height. Find the cost of painting the curved surface area of the pillar at the rate of rupees 12.50 per meter square. क्या करना है इसमें? पहले units same बनाएंगे, then we will find out the curved surface area, and then for finding out the cost, क्या करोगे? Multiply. So this is your homework part, question number 5. Now moving on to question number 6. Curved surface area of a right circular cylinder is 4.4 meter square. Now you are given the curved surface area, and if the radius of the base of the cylinder is 0.7 meter, find its height. Height nikalni hai, radius or curved surface area aapko given hai. Formula lagaoge, simply values put karoge, and you will get your answer. So will you be able to do this also? Yes. So mark it as your homework parts. Question number 5 and 6 both. Now let us discuss question number 7. Inner diameter of a circular well is 3.5 meter. It is 10 meter deep. Find its inner curved surface area and cost of plastering this curved surface at the rate of rupees 40 per meter square. Inner diameter of circular well, कौन सी shape होती है well की? Cylindrical. तो rough में आप cylinder बना लोगे. Diameter आपको कितना given है? 3.5 meter. So diameter of inner diameter of well 3.5
3.5 meter. So radius will be 3.5 upon 2. That is 35 by 20 ho jayega point hatake. So this will be 7 by 4 meter. Height 3.5 meter. निकाल लू आप बेशक बाद में क्योंकि कैलकुलेशंस करनी है तो टाइम सेव करना होता है हमने तो लास्ट में ओवरऑल इकट्ठा हम कैलकुलेट करेंगे. हाइट ऑफ वेल इज 10 मीटर. सो व्हाट वी हैव टू फाइंड आउट, वी हैव टू फाइंड आउट द कर्व्ड सरफेस एरिया. सो कर्व्ड सरफेस एरिया सिलेंडर है तो 2 पाई आर एच. अब कॉस्ट ऑफ प्लास्टरिंग 1 मीटर स्क्वायर इज रुपीज 40. तो कॉस्ट ऑफ प्लास्टरिंग 110 मीटर स्क्वायर. Rupees 4400 या 4400. So this was your question number 7. Simply आपने पहले curved surface area निकाला well का, then inner curved surface area को plastering करनी है. So उसकी cost आपको 1 meter square के accordingly you are given to be rupees 40. So दोनों को multiply करके you will get your answer. Done. Last boy, bring your notebook to me. Ye nikalna zara question number. ये कहाँ से आया है? तो have you told me board is not visible? I can change your seat. Come and sit there. Are you having the book? Bring your book and come from that side only. Sneha, just give him the way. आपको board visible है? If anyone the board is not visible to you, you can tell me. I will change your seat. बच्चे लेट हिम गो. फर्स्ट बेंच. सो मूविंग ऑन टू क्वेश्चन नंबर 8 नाउ. इन अ हॉट वाटर हीटिंग सिस्टम देयर इज अ सिलेंड्रिकल पाइप ऑफ लेंथ 28 मीटर डायमीटर 5 सेंटीमीटर. फाइंड द टोटल रेडिएटिंग सरफेस इन द सिस्टम. क्या करना है इसमें? हॉट वाटर हीटिंग सिस्टम है. देयर इज अ सिलेंड्रिकल पाइप ऑफ लेंथ 28 मीटर डायमीटर 5 सेंटीमीटर. फाइंड द टोटल रेडिएटिंग सरफेस इन द सिस्टम. आर यू टू फाइंड द टोटल सरफेस एरिया हियर और कर्व्ड सरफेस एरिया? कर्व्ड सरफेस एरिया इज करेक्ट. व्हाई? यहाँ क्वेश्चन में इट्स मेंशनड टोटल सरफेस एरिया और हम निकाल रहे हैं कर्व्ड सरफेस एरिया. क्यों? ठीक है, निकालना कर्व्ड सरफेस एरिया ही है, बट व्हाई? क्योंकि पाइप ऊपर कनेक्ट होगा, नीचे कनेक्ट होगा, उसका जो सिर्फ कर्व्ड पोर्शन होगा दैट विल रेडिएट द हीट. सो यू हैव टू फाइंड द कर्व्ड सरफेस एरिया. क्या क्या गिवन है? हाँ जी, नहीं, ओनली कर्व्ड सरफेस एरिया. हाँ जी, एनी डाउट? यू आर गिवन द लेंथ एज 28 मीटर एंड डायमीटर एज 5 सेंटीमीटर. दिस इज योर क्वेश्चन नंबर 8. डायमीटर ऑफ क्या चीज गिवन है? डायमीटर इज गिवन
28 5. Diameter is 5, so radius will be. अच्छा मैं आई थिंक जस्ट मेक अ करेक्शन, प्रीवियस क्वेश्चन में अगर मैंने यहाँ डायमीटर लिखा छोड़ दिया था तो जस्ट मेक इट रेडियस, रेडियस लिखा था, इट्स ओके. सो दिस इज 5/2 सेंटीमीटर हाइट ऑफ द पाइप. ओके यूनिट्स डिफरेंट हैं तो यूनिट्स पहले आपको सेम करने पड़ेंगे. 28 मीटर को कन्वर्ट कर लें फिर. अब यहां पे क्या लिखूं मैं लेफ्ट हैंड साइड पे, क्यों क्वेश्चन में क्या पूछा है उन्होंने, कर्व सरफेस एरिया पूछा है, क्या कह रहे हैं वो, फाइंड द टोटल रेडिएटिंग सरफेस. तो टोटल रेडिएटिंग सरफेस इज इक्वल टू कर्व्ड सरफेस एरिया. ठीक है, इज इक्वल टू कर्व्ड सरफेस एरिया ऑफ पाइप, that is 2 pi RH. Now put the values and get your answer. Thousand or hundred? Check karo. या 4.4 मीटर स्क्वायर, चाहे सेंटीमीटर स्क्वायर में आंसर दे दो चाहे मीटर स्क्वायर में दे दो, बिकॉज क्वेश्चन में मेंशन्ड नहीं है आपने किस में देना है, तो दैट इज योर चॉइस कि आप मीटर स्क्वायर में देना चाहते हो या सेंटीमीटर स्क्वायर में. सो दिस इज 4.4 मीटर स्क्वायर. डन. हाँ जी, नहीं करेंगे आपको, जैसे ये है मान लो इसके साइड्स पे वो गिवन है जो भी आपका हीटिंग सिस्टम है. ठीक है, अब यहाँ से ऊपर से भी वो कनेक्टेड है, नीचे से भी कनेक्टेड है, यहाँ से जो रेडिएशंस हैं हीट की वो नहीं आ रही, यहाँ इस पोर्शन से और इस पोर्शन से हीट रेडिएट नहीं हो रही, ये वाला पोर्शन सिर्फ मान लो इसके अंदर फिक्स है ये. ठीक है, तो सिर्फ ये वाला पोर्शन जो है कर्व्ड पोर्शन है, दैट इज रेडिएटिंग द हीट, इसलिए. ठीक है, गॉट दिस. चले आगे. नाउ क्वेश्चन नंबर 9. द लेटरल, फाइंड द लेटरल और कर्व्ड सरफेस एरिया ऑफ अ क्लोज्ड सिलेंड्रिकल पेट्रोल स्टोरेज टैंक दैट इज 4.2 मीटर इन डायमीटर एंड 4.5 मीटर इन हाइट. सेकंड लास्ट वाई फ्रॉम दिस साइड. नाउ क्या क्या गिवन है पहले तो मुझे ये बताओ. क्वेश्चन नंबर 9 पार्ट 1. डायमीटर कितना गिवन है, सिलेंड्रिकल पेट्रोल टैंक. हाँ जी, कितना डायमीटर गिवन है बेटे, 4.2 मीटर. तो रेडियस कितना आ जाएगा, 2.1 मीटर. और क्या गिवन है, हाइट, हाइट ऑफ द टैंक 4.2. दोनों यूनिट्स सेम है, क्या निकालना है, यू आर टू फाइंड द कर्व्ड सरफेस एरिया ऑफ द क्लोज्ड सिलेंड्रिकल टैंक. हाँ जी, फॉर्मूला बोल लेंगे पहले बेटे, उसको बोलने दो. हाँ जी, आगे पाए को क्या लूं. ओके, आर H. चलाओ कैलकुलेट. कैलकुलेशन ओवरऑल करके बताइए. 59.1.
Is it done? First part clear? Now the second part. How much steel was actually used? If 1 by 12 of the steel actually used was wasted in making the tank. Kitna steel jo hai wo use hua? Agar 1 by 12 of the actually used steel jo hai wo waste gaya. So what to do? So you will find out the total surface area minus 1 by 12 of the total surface area. Kar loge? How much steel actually used was? Matlab tank ko banane mein kitna steel use hua? Tank kyunki aapka closed given hai, to total surface area loge aap area of steel nikalne ke liye. Area of steel used will be equal to the total surface area of the cylindrical tank. Aapka टॉप में भी स्टील यूज हुआ, बॉटम में भी स्टील हुआ और कर्व्ड पोर्शन में भी स्टील यूज हुआ. तो टोटल सरफेस एरिया आप निकाल लोगे. इसमें से 1/12 ऑफ द टोटल सरफेस एरिया जो है स्टील वो वेस्ट गया, तो उसको प्लस करोगे कि माइनस करोगे? माइनस क्यों करोगे? उसने क्या पूछा है? हाउ मच स्टील वॉज एक्चुअली यूज If 1/12 of the steel actually used was wasted in making the tank, add करोगे आप उसको. बेटे उसने क्या कहा? Actually कितना steel use हुआ? आपने कितनी quantity of steel ली? उसमें से 1/12 waste हो गया. आपने अभी क्या निकाला है? Total surface area निकाला है steel का, यानी कि इतना steel जितना इसका total surface area आ रहा है उतना steel आपने अब use किया, जबकि वेस्ट भी हुआ है. वेस्ट कितना हुआ है इसका? 1/12. तो एक्चुअल में आपने कितनी क्वांटिटी ऑफ स्टील खरीदी? प्लस करोगे कि माइनस करोगे? चलिए नाउ क्वेश्चन नंबर 10. हां जी, दिस इज योर होमवर्क पार्ट. अभी तक क्वेश्चन नंबर 5, 6 एंड 9. कल के 2 एंड 3 थे. 2, 3, 5, 6 एंड 9 थर्सडे तक अपना ये एक्सरसाइज यहाँ तक का आप कंप्लीट करके रखोगे. क्वेश्चन नंबर 10. यू सी द फ्रेम ऑफ अ लैंप शेड. इट इज टू बी कवर्ड विद अ डेकोरेटिव क्लोथ. कौन सी शेप गिवन है? सिलेंड्रिकल. इसको एक डेकोरेटिव क्लोथ से आपने कवर करना है. फ्रेम हैज अ बेस डायमीटर ऑफ 20 सेंटीमीटर एंड हाइट ऑफ 30 सेंटीमीटर. डायमीटर और हाइट आपको गिवन है. मार्जिन ऑफ 2.5 सेंटीमीटर इज टू बी गिवन फॉर फोल्डिंग इट ओवर द टॉप एंड बॉटम. फाइंड हाउ मच क्लोथ इज रिक्वायर्ड फॉर कवरिंग द लैंप शेड. लैंप शेड कवर करने टॉप और बॉटम आर टू बी कवर्ड और नॉट? टू बी कवर्ड. हाउ मच क्लोथ विल यू रिक्वायर? टोटल सरफेस एरिया निकालने. टोटल सरफेस एरिया में अब उसने क्या कंडीशन गिवन है साथ में? मार्जिन. कितना मार्जिन है? 2.5 फॉर द टॉप एंड फॉर द बॉटम. बताती हूँ. ये लैंप शेड की शेप हो गई. हाइट कितनी गिवन है? डायमीटर कितना गिवन है? डायमीटर 20, हाइट 30. अब वो कह रहे हैं कि दिस इज टू बी कवर्ड विद अ डेकोरेटिव क्लोथ और हमने टॉप और बॉटम को भी कवर करना है. टॉप और बॉटम में जो मार्जिन लग रहा है दैट इज 2.5 सेंटीमीटर इधर से और 2.5 सेंटीमीटर इधर से. आप जो भी क्लोथ लोगे ठीक है, उसमें जो पोर्शन ऐसे कवर होना है वो चीज आपकी अगर हम डायमीटर वाइज लें तो सेम रहेगी. जितना वो इधर एक्स्ट्रा आ रहा है उधर इतना उधर एक्स्ट्रा आ रहा है, लेकिन हाइट में वो क्या कह रहा है? 2.5 सेंटीमीटर आपके स्टिचिंग मार्जिन उसने दिए हुए हैं टॉप और बॉटम के लिए दिए हुए. इधर के लिए जितना वो यूज हो रहा था क्योंकि ये चीज नहीं बढ़ रही
ठीक है, सिर्फ ये चीज ऊपर की तरफ जो इधर फोल्ड करोगे या इधर फोल्ड करोगे, विड्थ उसकी जितनी थी वो ही रहेगी, तो इधर कुछ ऐड नहीं होगा, यहाँ पे आपने ऐड करना, ठीक है। हाइट चेंज हो जाएगी और रेडियस सेम रहेगा, तो क्या निकालना है आपको इसमें, एरिया ऑफ द क्लोथ रिक्वायर्ड विल बी इक्वल टू टोटल सरफेस एरिया ऑफ द लैम्प शेड। करो इसको, अभी करो, ऑनलाइन स्टूडेंट्स ऑल्सो डू इट नाउ। हाँ जी दिखाओ, इट इज टू बी कवर्ड फ्रॉम टॉप एंड बॉटम ऑल्सो ना, 25 कर दिया मैंने, ऊपर से ऐड कर दिया, पीछे भी आपसे 2200 आ रही थी, तो भाई एक्स्ट्रा 40 काटा था, 28 अब पीछे भी 20, एक हाइट में मार्जिन अपनी कितना है। हाँ जी, कर्व्ड लेने। अच्छा, इसमें टोटल सरफेस एरिया लेना है या कर्व्ड लेना है? टोटल लोगे तो वो ऊपर और नीचे से बंद हो गया ये, विल दिस गिव यू द लाइट? अब लॉजिक यूज करो अपना, तो कौन सा एरिया वी विल टॉक अबाउट? इसमें हम ये कर रहे हैं कि ये बंद नहीं है, ठीक है, हम इसको जैसे यहां से ले लो, इसको बाहर से हम कवर कर रहे हैं, ये लैम्प शेड है, अंदर कुछ नहीं है इसमें। अब इसको जब हम कवर करेंगे तो जो क्लोथ यहां से हमने फोल्ड करना है वो इधर अंदर की तरफ फोल्ड हो जाएगा, गॉट इट? सेम वे में यहां से वो इधर की तरफ फोल्ड हो जाएगा, हाइट चेंज हो गई जैसे मैंने यहां बताया था। अब यहाँ पे ये क्या है, ओपन है आपका, तो इट मींस जो आप क्लोथ यहाँ पे रैप करोगे दैट विल नॉट बी रैप्ड इन दिस वे, दैट विल बी रैप्ड इन साइड। वो आपका 2.5 हम ऑलरेडी ले चुके हैं, तो अब जो मेन हम कवर कर रहे हैं वो क्या चीज कवर हो रही है, कर्व्ड सरफेस एरिया। सो यू आर टू फाइंड द कर्व्ड सरफेस एरिया, ठीक है, इट इज करेक्ट। 2200 आ रहा है सबका, चलो आप जल्दी से बताओ। हाँ जी आप समझते रह गए, है ना, चलो जल्दी से करते हैं इसको। 2πRH कितना आया, ये 2 × 22/7 × RS 10, हाइट कितनी हो गई, 30 ये थी, 2.5 ये, 2.5 ये, 35 हो गई, तो कितना आंसर आ गया आपका सिंप्लीफाई करके, 2200 सेंटीमीटर स्क्वायर। ये अब याद रहेगा कर्व्ड सरफेस एरिया क्यों है यहाँ पे, नेक्स्ट क्वेश्चन इज इम्पॉर्टेंट स्टूडेंट्स ऑफ अ विद्यालय आर वर आस्क्ड टू पार्टिसिपेट इन अ कॉम्पिटिशन फॉर मेकिंग एंड डेकोरेटिंग पेन होल्डर्स इन द शेप ऑफ अ सिलेंडर विद अ बेस यूजिंग कार्डबोर्ड। बेस अब इसमें गिवन है, ईच पेन होल्डर वॉज टू बी ऑफ रेडियस 3 cm एंड हाइट 10.5 cm। द विद्यालय वॉज टू सप्लाई द कॉम्पिटिटर्स विद कार्डबोर्ड। If there were 35 competitors, then how much cardboard was required to be bought for the competition? क्या समझ आया इसमें? नहीं दिया? कोई बात नहीं, दोनों में से एक चीज गिवन होगी, वी कैन फाइंड आउट, ठीक है। क्वेश्चन में क्या समझ आया, एक स्कूल है वहां पे कॉम्पिटिशन हो रहा है किसका, पेन होल्डर मेकिंग का, स्कूल ने कार्डबोर्ड प्रोवाइड करना है। अब नेचुरली पेन होल्डर है तो ऊपर से ओपन होगा, नीचे से बंद होगा, क्लोज होगा, यहाँ पे उसने दिया हुआ है ये हमें, ठीक है, स्टेटमेंट से ये क्लियर कट समझ आ रहा है। अब उसकी पेन होल्डर की हाइट और रेडियस हमें गिवन है, कौन सी शेप बनेगी पेन होल्डर की, सिलेंड्रिकल, हाइट गिवन है, रेडियस गिवन है, हमें बताना है कि विद्यालय जो भी है उसने 35 कॉम्पिटिटर्स को कार्डबोर्ड प्रोवाइड करना है, तो कितना कार्डबोर्ड जो है वो लेकर आए। जब इस तरह के क्वेश्चंस होते हैं तो उसमें जो कटिंग वगैरह के मार्जिन्स होते हैं उनको इग्नोर करते हैं जब तक वो मेंशन्ड नहीं होता। तो एरिया ऑफ द कार्डबोर्ड रिक्वायर्ड विल बी इक्वल टू कर्व्ड सरफेस एरिया प्लस एरिया ऑफ बेस, क्योंकि नीचे से बंद करना है, मल्टीप्लाइड बाय,
कितने बच्चों के लिए चाहिए? 35 के लिए चाहिए, तो मल्टीप्लाइड बाय 35। पहले आप एक पेन होल्डर का कार्डबोर्ड कितना चाहिए वो निकाल लोगे, दैट विल बी इक्वल टू कर्व्ड सरफेस एरिया प्लस एरिया ऑफ बेस। ये पेन होल्डर हो गया अगर सिलेंड्रिकल शेप में, बीच में आप पेन डाल रहे हो तो ऊपर से बंद नहीं होगा, लेकिन नीचे से पेन निकल ना जाए जब आपने उसको उठाया है, तो नीचे से आप उसको बंद करोगे, यानी कि कर्व्ड सरफेस एरिया प्लस एरिया ऑफ बेस। ये एक का आ गया, 35 के लिए चाहिए तो मल्टीप्लाई इट बाय 35। अभी करो ये भी। चलो मिलन बताओ मुझे कैसे करूं मैं, क्या लिखूं यहाँ फॉर द लास्ट क्वेश्चन। डायमीटर गिवन है, डायमीटर क्या करना मुझे? चलो आगे, हाइट कितनी गिवन है? कितनी है हाइट? ओके, अब क्या निकालने? एरिया ऑफ कार्डबोर्ड रिक्वायर्ड फॉर वन पेन होल्डर। क्या फॉर्मूला आएगा? कर्व्ड सरफेस एरिया प्लस एरिया ऑफ बेस। टू पाई आर एच प्लस पाई आर स्क्वायर। अब एच है आपके पास, आर है आपके पास, पुट द वैल्यू। जो बेल डजेंट मीन कि यू कैन टॉक। जो आपका यहाँ पे एरिया आएगा, ये वन पेन होल्डर के लिए आया है, 35 कॉम्पिटिटर्स मीन्स 35 पेन होल्डर्स, तो यहाँ जो आपका आंसर आएगा मल्टीप्लाई विद 35। क्लियर? सो दिस यू आर टू कंप्लीट योरसेल्फ इन योर क्लासवर्क नोटबुक ओनली, नॉट इन द फेयर नोटबुक। सो टुमारो वी विल डिस्कस दिस आंसर। सो थैंक यू, हैव अ नाइस डे।